नारी हो तुम, प्रेम हो, आस्था हो, विश्वास हो, टूटी हुई उम्मीदों की एकमात्र आस हो, हम जान का तुम ही तो आधार हो, नफरत की दुनिया में तुम ही तो प्यार हो। उठो अपने अस्तित्व को संभालो, उठो अपने अस्तित्व को संभालो, केवल एक ही नहीं हर पल के लिए तुम खास हो। A very good and warm morning to everyone and happy Women's Day. I, Deepika Rawat. I, Aarti Rathak. Privileged to host the International Women's Day program. Now, I invite Mrs. Rani Arona Ma'am, Vice Chairperson of Sai Group of Institution, to please come on the stage and offer bouquet to our Honorable Chief Guest, Dr. Ritu Gupta Ma'am. हौसला है जिंदगी में कुछ कर दिखाने का, इसीलिए अभी भी सफर है जारी। देखना चाहती है एशियाई को ऊंचाई पर, ऐसी डोगरा मैम है हमारी। ये हमारी जो एशियाई प्रिंसिपल मैम है, उनके लिए कुछ लाइन की बहुत ज्यादा डेडिकेटेड और हार्ड वर्किंग की स्टूडेंट्स को जो है बहुत ऊंचाइयों तक ले जाए, उनके लिए चंद लाइनें थी। उसके साथ नाउ आई ना थके कभी पैर, ना कभी हिम्मत हारी, हौसला है जिंदगी में कुछ कर दिखाने का, इसीलिए अभी भी सफर जारी है। देखना चाहती है इस जियाई को ऊंचाइयों पर, ऐसी डोगरा मैं हमारी। Now I invited SDI Principal Dr. Sandhya Dogra ma'am. Please come and introduce Dr. Ritu Gupta. First of all, good morning each and everyone, especially Honorable BCP ma'am, Rani ma'am, our chief guest Dr. Ritu Gupta, GP sir, and faculty members present here, and students. Today we are gathered here to celebrate International Women's Day. It is the day where we recognize and appreciate women for their hard work and dedication. It is the day where we show how much we love and care for them. Long back, the role of women was limited to household work. But now, scenario has been changed. There is no space where women are not working and excelling to themselves. I don't have to give example, as you all know very well, and you can see everywhere and in every field. But there are certain areas where we need to work, like health issues of women. They totally ignore it. Either they do not know about it or they do not care about it. Therefore, we thought that on this Women's Day, we will address certain health issues related to them. We have invited Dr. Ritu Gupta, a well-known gynecologist and infertility expert, to spread awareness about such health issues. There is one another reason why we have chosen Dr. Ritu as our guest speaker. I would like to share her success story, where she started and where she is. Her childhood was a bit tough. It was not like that. She was not born with a golden spoon in her mouth. But as I just want to tell you about her family, that as her father was owner of a tea shop, and he was not educated, but he made sure that his children get good education and become a good human being. She set an example that even having less facilities, a person can reach to this height and earn good position in the society. Since 2004, she started working towards public welfare as a doctor and established Kanishk Hospital. She organized
several health camps, given medicines and treatment in remote areas. As a social worker, she also worked for poor girls, old age homes, disabled children, etc. Just in few words, I can say, where there is a will, there is a way, and she has proved it. Let me tell you about her education too. She is MBBS from Jhansi Medical College, MD from Allahabad Medical College, and SRCH from Lady Harding Delhi. More than 25 years experience in the field of gynae and infertility. Now, not taking much of your time, I would like to request Dr. Ritu Gupta to throw on certain health issues concerned with the women. May I, ma'am? और रानी मैम का, डोगरा मैम का, आरती, दीपिका मैम, सुनीता मैम, आप सभी के लिए मैं बहुत थैंकफुल हूँ कि आप लोगों ने मुझे यहाँ पर बुलाया. और जितने भी बच्चे यहाँ बैठे हैं, बालिकाएँ, बच्चे, उन सभी को और यहाँ के सारे स्टाफ को हैप्पी वुमेंस डे. वैसे तो डेली ही हम लोगों का दिन होता है, वुमेंस डे तो डेली ही होता है. तो अपने आप को कभी भी, मैं तो यही कहूँगी, आपने मेरी थोड़ी हिस्ट्री सुनी मैम से, कि कभी भी आपके मन में कोई हीन भावना नहीं आनी चाहिए किसी भी चीज़ को लेके, अपनी रंग को लेके, कास्ट को लेके, या एजुकेशन को लेके, या फैमिली बैकग्राउंड को लेके. किसी चीज़ के लिए आपके मन में कोई नेगेटिविटी नहीं होनी चाहिए, और हमेशा यू शुड गिव योर 100%. जो भी वॉट एवर यू आर डूइंग, उसके लिए आप अपना 100% दें और डेडिकेटेड रहें. सक्सेस और पैसा सब आपको मिलेगा, बस डेडिकेशन की ज़रूरत होती है, थोड़ा सा डिसिप्लिन. तो दिस इज नॉट ए लेक्चर. आप सभी मतलब, और जैसा कि मतलब मैं देख रही हूँ यहाँ पर ज़्यादातर सारे लोग यंग हैं और कुछ मिडिल एजेड भी हैं, तो मैं थोड़ा सा आप लोगों के हेल्थ के बारे में बताती हूँ कि यंग एज जो हम लोग फीमेल्स की लाइफ में यूजली 3 स्टेजेस होती हैं. एक आप मान के चलिए 25 ईयर तक जो लड़कियों को बेसिकली ध्यान रखना होता है अपनी हेल्थ, जो आपकी नींव है, फाउंडेशन है, इट शुड बी स्ट्रॉन्ग, है ना. मैं मिक्स लैंग्वेज का यूज़ करूँगी, है ना, जिससे कि आप लोग कंफर्टेबल रहें. किसी को कुछ भी नहीं समझा, यू कैन आस्क मी एनीथिंग ना. तो 0 से 25 की जो एक हमारी एज होती है फीमेल्स की, उसमें हमें थोड़ा सा अपना खान पान और डिसिप्लिन का बहुत ध्यान रखना होता है, जिससे कि हमारी फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग रहे. और ये समय ऐसा होता है कि जब हम लोग अपनी एजुकेशन के लिए बहुत ज़्यादा कंसर्न होते हैं, बहुत सारा स्ट्रेस हम लोगों को होता है, कंपटीशन होता है आजकल बहुत ज़्यादा हो गया है. तो डाइट में फ्रूट्स, वेजिटेबल्स का यूज़ कर, मैं देखती हूँ लड़कियाँ मेरे पास भी आती है पेशेंट, पीसीओडी के बहुत पेशेंट्स आते हैं. पीसीओडी का मेन रीज़न यही होता है कि हम अपनी हेल्थ का ध्यान नहीं रखते हैं, खाने का ध्यान नहीं रखते हैं. टाइम बे टाइम खाना और जंक फूड का ज़्यादा यूज़, टाइम बे टाइम सोना, मेनली स्लीप पैटर्न अगर आपका डिस्टर्ब होता है, और प्रोटीन आप ज़्यादा नहीं लेते हो खाने में, तो उसकी वजह से पीसीओडी के चांसेस ज़्यादा होते हैं. एज ए यंग गर्ल आपको बस ये ध्यान रखना है कि आपका मेंस्ट्रुअल साइकिल रेगुलर हो, जो कि नॉर्मली 3 to 5 days का होता है, और 25 से 35 days में रेगुलरली होता है. फ्लो बहुत हैवी नहीं होना चाहिए, क्लॉट्स के साथ नहीं होना चाहिए, पेनफुल साइकिल्स ज़्यादा नहीं होने चाहिए. और इस एज में आपका एक मोटो होना चाहिए कि आपका हीमोग्लोबिन लेवल, आपका आयरन लेवल, हीमोग्लोबिन एटलीस्ट 11 से ऊपर होगा, तभी आप कुछ पढ़ पाएंगे, काम कर पाएंगे, एक्सरसाइज कर पाएंगे. तो मम्मी लोग आपको घर में बताते ही होंगे फ्रूट्स वगैरह लेने के लिए, तो अगर अभी तक नहीं ले लेते तो आज से स्टार्ट करेंगे. सीजनल फ्रूट्स लीजिए, बहुत महंगे फल खाने की ज़रूरत नहीं है. और खाने में मतलब जंक फूड वन से मंथ डेली नहीं. और आजकल के बच्चों को मैं देखती हूँ, मेरे पास भी बच्चे हैं, हमारे हॉस्पिटल में बहुत सारे यंग स्टाफ हैं, कई बार डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं. तो डिस्ट्रैक्शन मत रखिए, लाइफ में एक मोटो रखिए. 25 साल तक आप जितना पढ़ सकते हैं, अच्छा खा सकते हैं, अच्छा बिहेवियर रख सकते हैं, वही नींव आपकी आगे काम आएगी. और यही आपको अपने फ्रेंड्स को भी बताना है, जो अभी यहाँ शायद किसी वजह से नहीं आ पाए हैं, कि डिसिप्लिन 80% तो होना चाहिए. 100% नहीं आ सकता, कोई बात नहीं, 30% से भी काम नहीं चलता, ठीक है. और इस एज में अगर आप लोग, एक वैक्सीनेशन आजकल अवेलेबल है सर्वाइकल कैंसर से बचने के लिए, हमारे पानी में, हमारे देश में डेली 200 से ज़्यादा लेडीज़ की डेथ इस सर्वाइकल कैंसर से होती है. और इस बीमारी से बचने के लिए हम लोग वैक्सीन अवेलेबल है, जो कि
12 ईयर की एज से स्टार्ट हो जाती है, अगर हम उसको अर्ली एज में लगवाते हैं 15 साल की एज तक, तो ये दो डोजेस में लगती है, और उसके बाद अगर 15 के बाद कभी भी लगवाते हैं तो 3 डोजेस में लगती है। जैसे हेपेटाइटिस का वैक्सीनेशन होता है 0-6 से, आज एक लग गई देन आफ्टर 2 मंथ देन 6 मंथ, तो इससे एक सर्वाइकल कैंसर जैसी बीमारी से आप बच सकते हो। सर्वाइकल कैंसर भी कोविड की तरह ही एक बीमारी है जिसमें कि आपको वायरस के ट्रांसमिशन से होती है, और यूजली जब फिजिकल कॉन्टैक्ट होता है हमारी बॉडी का, मैरिटल रिलेशन होते हैं, सेक्सुअल रिलेशन होते हैं, उसमें वायरस ट्रांसमिट होता है और उससे ही सर्वाइकल कैंसर होता है। जब वायरल लोड बढ़ जाता है या फिर हमारी बॉडी की इम्यूनिटी कम हो जाती है किसी भी कारण से, तो ये वायरस हम पे अटैक करता है। तो इस यंग एज की लड़कियों को मैं ये भी बताना चाहूँगी कि इस एज में थोड़ा सा डिसिप्लिन और संयम का भी ध्यान रखें, मल्टीपल पार्टनर नहीं होने चाहिए क्योंकि वो भी एक कॉज होता है सर्वाइकल कैंसर का, और हर चीज़ की एक एज होती है, उस एज के हिसाब से ही सारे काम होने चाहिए। अब हम आते हैं 25 साल से लेकर 50 साल तक की एज में, आप अपनी पढ़ाई से फ्री हो चुके होते हैं, एक फैमिली लाइफ में आप लोग का जीवन चलने लगता है, तो उस समय आपके पास रिस्पॉन्सिबिलिटीज बहुत ज़्यादा होती है, फैमिली की होती है, अपनी होती है, साथ साथ कैरियर की भी होती है, क्योंकि आजकल ज़्यादातर लड़कियाँ कैरियर ओरिएंटेड होती हैं। अच्छी बात है, हमें कैरियर के लिए भी ध्यान रखना चाहिए, लेकिन हमें अपनी सेहत का भी ध्यान रखना है। तो स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए योगा और मेडिटेशन के लिए 10-5 मिनट का समय आप लोग जरूर निकालें। खाने में जो मैंने बताया सब्जी और फल वगैरह का यूज़ करें, नोट कर लीजिए, भूल जाएंगे आप लोग, की पॉइंट नोट कर लीजिए, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल, स्ट्रेस मैनेजमेंट, योगा, प्राणायाम, और 15 मिनट, जरूरी नहीं है कि आप किसी जिम को ज्वाइन करो, आप एरोबिक्स कर सकते हो, और घर में आप रस्सी कूदना तो सुना ही होगा, वो कर सकते हो, कोई भी ऐसी एक्टिविटी जिससे आपकी हार्ट बीट 15 से 20 बढ़ जाए, ऐसी चीज़ें करनी है आपको। इसके साथ साथ चूँकि आपकी ये मैरिटल एज स्टार्ट हो चुकी होती है, तो न्यूट्रिशन का बहुत ध्यान रखना होता है, और साथ में कभी भी जैसे आपके घर के आसपास या घरों में भी लेडीज़ हैं तो सेफ डिलीवरी होनी चाहिए, बॉडी का वेट जो है एक ऑप्टिमल लेवल पे होना चाहिए। अगर कोई 5 फीट का है तो उसकी हाइट अगर 5 फीट है तो 50 या 55 kg, मतलब हमारा बॉडी मास इंडेक्स ना एक ऑप्टिमल लेवल पे होना चाहिए। तो जो अगर हम फाउंडेशन जैसे ही बनाएंगे वैसे ही संस्कार हम अपने बच्चों को देंगे, वैसे ही हम सोसाइटी को देंगे। तो इस एज में हमें ये ध्यान रखना है खाने पीने का। इसके अलावा ब्रेस्ट बीमारियाँ इस समय तक आने लगती हैं, तो एक छोटा सा सिंपल टेस्ट होता है ब्रेस्ट सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन। उसमें क्या होता है, आपको अपने सिंपल पाम ऑफ द हैंड से आपको सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन करना होता है, जिसमें अगर आपको लगता है कोई लंप अपेयर हो रहा है, कोई गांठ आ रही है, स्वेलिंग आ रही है, या स्किन में कोई चेंजेस आ रहे हैं, या ब्लड डिस्चार्ज है, या वाइट डिस्चार्ज हो रहा है, तो आप उसके लिए निगलेक्ट नहीं करिए। अभी कल और परसों दोनों ही दिन मेरे पास एक पेशेंट आए थे, परसों जो फीमेल आई थी उसके हस्बैंड आए थे रिपोर्ट्स लेके, तो शी इज़ यंग, मतलब देख के मुझे दुख हुआ कि शी इज़ ओनली 33, और उसका ब्रेस्ट कैंसर सर्वाइकल और सारी बोन्स में स्प्रेड हो चुका था, और ही इज टेकन वेरी लाइटली कि किस, मैंने कहा किससे इलाज करा रहे थे, कि होम्योपैथी दवाई ले रहे थे, तो मतलब ठीक है होम्योपैथी ले रहे थे, लेकिन आपको अपना अल्ट्रासाउंड या FNAC वगैरह जो भी रिकमेंडेड टेस्ट है वो कराने चाहिए। पहली बात तो अगर आपको कोई ब्रेस्ट में चेंजेस लग रहे हैं तो क्वालिफाइड डॉक्टर को जरूर दिखाना चाहिए। ब्रेस्ट कैंसर हमारी सोसाइटी में बहुत कॉमन है, हर 4 में से 1 महिला को होता है, और इसकी वजह से इंडिया में क्या है, कैंसर फॉरेन से कम होते हैं, लेकिन जब होते हैं तो वो लेडीज़ नेग्लेक्ट करती हैं, उसकी वजह से डायग्नोसिस लेट होती है। तो यूजली यहाँ जो कैंसर की दर है ना फॉरेन से कम है, लेकिन यहाँ पर डायग्नोसिस लेट होती है। डायग्नोसिस इसलिए लेट होती है क्योंकि हम पहले कोई बीमारी होने पर अपने सहेलियों से पूछते हैं, फिर रिलेटिव से पूछते हैं, फिर तरह तरह की पैथी है आयुर्वेदिक होम्योपैथी, उसमें हम टाइम वेस्ट करते हैं। अगर कोई भी इस तरह की चीज़ें हैं ब्रेस्ट कैंसर को, मतलब ब्रेस्ट में परिवर्तन हो, जरूरी हर चीज़ कैंसर हो, लेकिन कोई भी इस तरह के चेंजेस आ रहे हैं तो हमें डॉक्टर को दिखाना चाहिए। कल भी एक लेडी आई थी 70 में, मैम को बताई रही थी, शी इज़ ओनली 71 ईयर ओल्ड, और मतलब गिव अप कर दिया था उन्होंने कि हाँ मुझे कैंसर हो गया था, मुझे क्या करना है, जीना को क्या करना है। तो मैंने उनको समझाया कि मैम आप अपनी वैल्यू नहीं समझ रहे हो, आपके बच्चों को पता है कि आपकी क्या वैल्यू है, तो इसलिए अपना ट्रीटमेंट टाइम से स्टार्ट करो, तो डोंट नेग्लेक्ट एनी बॉडी चेंजेस ना। इसके बाद हम बात करते हैं सर्वाइकल बीमारियों की, यूट्रस का जो लोअर पार्ट होता है दैट इज सर्विक्स, तो ये भी फीमेल में एक मॉर्बिडिटी एंड मॉर्टिलिटी का कॉज होता है, मतलब बीमारियों का जगह होती है। तो सर्वाइकल कैंसर से बचने के लिए यूजली एक तो हमने मैंने बताया सर्वाइकल वैक्सीनेशन जो कि 3 डोजेज में लगता है,
दूसरा आपको ध्यान रखना होता है पैरेंट्स के साथ। 25 के बाद जब भी आप बड़े हो रहे होते हो, ग्रो हो रहे होते हैं, तो आपकी बॉडी में भी बहुत सारे चेंजेस आ रहे होते हैं जो कि आपको खुद नहीं दिख रहे होते हैं। तो यू शुड गो टू द डॉक्टर टू गेट पैप स्मेयर एग्जामिनेशन। पैप स्मेयर इज बेसिक टेस्ट जिसमें आपके सर्वाइकल चेंजेस दिख जाते हैं डॉक्टर को। अगर उसमें कोई एबनॉर्मलिटी आ रही होती है तो वो पता चल जाती है। तो इट शुड गेट बाई एवरी 3 ईयर, हर 3 साल में हर महिला को अपना पैप स्मेयर कराना चाहिए जो मैरिड है। और ब्रेस्ट के लिए मेमोग्राफी हर महिला को 45 के बाद 3 साल में कराना चाहिए। मेमोग्राफी एक एक्सरे की तरह जांच होती है, कोई पेनफुल नहीं होती है। 3 साल में कराने में कोई बहुत बड़ा इसमें कॉस्ट भी नहीं आती, आप एक बीमारी से बचते हो। पैप स्मेयर भी नॉन इन्वेसिव पेनलेस अपना प्रोसेस होता है, वो भी आप करा सकते हैं। इसके साथ साथ 25 से 50 के बीच में हमें न्यूट्रिशन के साथ साथ बोन हेल्थ का ध्यान देना होता है। बोन हेल्थ के लिए हमें विटामिन डी रिच डाइट लेनी होती है, जैसे मिल्क है, एग है, और सनलाइट में बैठना, पानी ज़्यादा से ज़्यादा लेना, थोड़ा सा स्ट्रेस मैनेजमेंट करना। बोन हमारी स्ट्रांग होंगी तो फिर हमारा बुढ़ापा भी अच्छे से कट जाएगा, नहीं तो फिर बुढ़ापा नहीं कट पाता है। 50 के बाद हम लोग बात करते हैं, इस एज में आते आते तक हम लोग थोड़ी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से फ्री हो जाते हैं, तो हमें थोड़ा और ज़्यादा ध्यान रखना होता है। तो बोन हेल्थ के लिए इस समय सबसे ज़्यादा हमें कैल्शियम स्टार्ट कर देना चाहिए 45 तक आते आते, दूध का और एग का सेवन करना चाहिए। इसके साथ साथ जो ग्रीन वेजिटेबल्स हैं वो तो लेनी चाहिए, और डेली मतलब ट्वाइस ए वीक स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस, थोड़ा वेट बेयरिंग एक्सरसाइजेस स्टार्ट करनी चाहिए। योगा तो आपको आई थिंक डेली ही करना चाहिए, वॉक या योगा, कोई भी ऐसी एक्सरसाइज। साइकिलिंग इज़ द बेस्ट, साइकिलिंग एंड द स्विमिंग, तो ऐसी एक्सरसाइज है जिसमें आपकी बॉडी पूरी एक्टिव रहती है। तो यंग लोग तो कर ही सकते हैं, अगर वो अभी से करना शुरू कर देंगे तो साइकिलिंग इज नॉट ए कॉस्टली अफेयर, आप बड़ी आराम से कर सकते हो। 50 के बाद अगर हम इन सारी चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो लाइफ थोड़ा ईजी हो जाती है। आई चेकअप, ईयर चेकअप, ये सब का ध्यान रखना है। ओवरऑल मैं कहूँ कि मतलब फीमेल्स को अपनी हेल्थ का सबसे ज़्यादा इसलिए ध्यान रखना चाहिए क्योंकि अगर एक घर में आप लोग भी देखते हो कि मम्मी बीमार हो गई तो पूरा घर डिस्टर्ब हो जाता है ना। तो मम्मी की हेल्थ का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए, उनको अवेयर करना चाहिए कि मम्मी अगर कुछ आपके लग रहा है उनको पकड़ कर उनका हेल्थ चेकअप कराना चाहिए। अपने पेरेंट्स का ईयरली हेल्थ चेकअप कराना चाहिए। तो जब आप लोग जागरूक हो गए, अवेयर हो गए, तभी पेरेंट्स का ध्यान रख पाओगे, अपना रखोगे तभी रख पाओगे, है ना। तो ईयरली चेकअप, जैसे हम अपनी गाड़ियों का इंश्योरेंस कराते हैं और उसकी डेंटिंग पेंटिंग क्लीनिंग सब कराते हैं लेकिन बॉडी का ध्यान नहीं रख पाते हैं। ईयरली चेकअप में आप सिर्फ अपना एक हीमोग्लोबिन, शुगर और अपना कैल्शियम की जांच, इसके अलावा अल्ट्रासाउंड, फेसिक, एक मैमोग्राफी मैंने बताया 3 साल में, और पैप स्मेयर 3 साल। ये 2-3 चीज़ें ऐसी हैं ना, अगर हमने कराने स्टार्ट कर दी तो लाइफ थोड़ी स्मूथ हो जाती है। देखिए बीमारी तो आनी ही है, स्ट्रेस लगना ही है, लेकिन अगर हम इन सब चीज़ों के लिए हम अवेयर रहेंगे तो हमें टाइम से पता चल जाएगा कि क्या होने वाला है, तो हम उसको अर्ली स्टेज में पकड़ सकते हैं। अगर हम फीमेल हैं तो ब्रेस्ट कैंसर होने का डर है, हर 4 में से 1 लेडी को है। फीमेल हैं तो सर्वाइकल कैंसर होने का भी डर है। तो हम उसको जैसे गाड़ी हम चलाते हैं तो सीट बेल्ट बांधते हैं ना, इसलिए बांधते हैं कि हम सेफ रहें। ऐसे लाइफ है, तो बिकॉज वी आर फीमेल्स तो वी शुड टेक केयर अपनी बॉडी में होने वाले चेंजेस के लिए अवेयर रहें, और हेल्थी लाइफ स्टाइल स्टार्टिंग से होनी चाहिए। मेरे पास बहुत सारे बच्चे आते हैं आजकल, तो थोड़ा सब्सटेंस अब्यूज का भी बहुत सारा हो रहा है, बच्चे थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं, अल्कोहल, स्मोकिंग, इन सब चक्करों में नहीं रहना चाहिए। फोकस अपना पढ़ाई पे, अच्छा खाने पीने पे, डिसिप्लिन लाइफ, कैरियर, एजुकेशन, तो इन सब चीज़ों पे रखेंगे तो हम लोग मतलब पीवी सिंधु का नाम सुना होगा, साइना नेहवाल, सानिया मिर्जा या मैरी कॉम, मतलब हम सबका भी कोई रोल मॉडल होता होगा, हम उसको अचीव कर सकते हैं। और जहाँ तक कहा जाता है फीमेल्स जो घर बनाती हैं उन्हीं से घर बनता है, स्वर्ग भी जो होता है लेडीज से होता है। तो पूरे फैमिली की जिम्मेदारी आपके ऊपर होती है, अपना ध्यान रखें, अपनी फैमिली का ध्यान रखें। वही 2-3 चीज़ें हैं कि आपको कब उठना है, कब जगना है, स्ट्रेस कितना लेना है, अपनी थोड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी शेयर करिए, स्ट्रेस को शेयर करिए। आजकल के बच्चों में मैं देख रही हूँ कि डिप्रेशन बहुत हो रहा है, हमें पता ही नहीं चलता है कब हम मानसिक तौर से बीमार हो जाते हैं। तो अगर आप ऐसी कोई प्रॉब्लम लग रही है आपके अंदर, मुझे लग रहा है कि हाँ मुझे मेरे अंदर कुछ चेंजेस आ रहे हैं, मेरा किसी चीज़ में मन नहीं लग रहा है, इरिटेबिलिटी हो रही है, तो जस्ट शेयर, मतलब आपके टीचर्स हैं, आपके फ्रेंड्स हैं, उनके साथ शेयर करिए, है ना। कई बार होता है पढ़ाई को लेकर स्ट्रेस होता है, कई बार घरेलू कई समस्याएं होती हैं, कई बार ना चाहते हुए भी कई लोग हम लोग का
मिसयूज करने की या कुछ अब्यूज करने की कोशिश होती है, तो उन सब चीज़ों से हम कैसे बच सकते हैं। इसके लिए गर्ल्स पे एक्स्ट्रा, भगवान कहते हैं ना कि तीसरी आई भी होती है, विजडम होता है, विवेक ज़्यादा होता है। हम लड़कियों के पास मल्टीटास्किंग भी होते हैं, फ्लेक्सिबल भी ज़्यादा होते हैं, कंपैशन ज़्यादा होता है, वी कैन डील विद एनी सिचुएशन। अगर बशर्ते कि हम अपना जो थर्ड आई है ना उसका यूज़ कर लें, तो फिर हम काफ़ी सक्सेसफुल कैरियर बना सकते हैं। तो मेरा यही कहना है कि अपनी हेल्दी डाइट का ध्यान रखें आप लोग, अपनी हेल्थ के लिए, मेंटल हेल्थ, हेल्थ का केवल फिजिकल हेल्थ से रिलेशन नहीं होता। हेल्थ का मतलब होता है कि आप स्पिरिचुअली एंड इमोशनली स्ट्रांग बने, फिजिकली स्ट्रांग बने। हम लड़कियां लड़कों से ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं। आपने सुना होगा कि जब दानवों का और दैत्यों का युद्ध हुआ था तो ब्रह्मा विष्णु भी हार गए थे, तो उन्होंने माँ दुर्गा को बुलाया था, तो माँ दुर्गा ने ही सारे दैत्यों का नाश किया था। तो हम लोगों के अंदर उतनी कैपेबिलिटी होती है, बस जानने की ज़रूरत होती है कि हमारे अंदर कितनी कैपेबिलिटी है, कितनी क्षमता है, तो उसको जानिए। सबसे पहले अपना ध्यान रखिए। भगवद गीता में भी कृष्ण ने कहा था कि तीन तरह की सेवा होती है। सबसे पहले आप अपनी बॉडी का ध्यान रखिए, अपना ध्यान रखिए, देन अच्छे, मतलब आपके अंदर बहुत ग्रीडीनेस नहीं होनी चाहिए, बहुत जेलसी नहीं होनी चाहिए, और अच्छी क्वालिटी अपना के आप अपनी लाइफ अच्छी कर सकते हो, है ना। इसके बाद सेकंड नंबर पे आता है अपनी फैमिली के लिए ओरिएंटेड होना चाहिए, जो आपके घर के लोग हैं। अगर आप सक्षम हो, आप कैपेबल हो, देन यू शुड हेल्प अदर्स। अपनी फैमिली की भी हेल्प करनी चाहिए, उनको भी अपलिफ्ट करना। अगर हम अपलिफ्ट हो रहे हैं तो उनको भी साथ साथ जागरूक करना है, उनको भी उठाना है। तीसरी हमारी सबसे जरूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है सोसाइटी के लिए। तो अपनी जो भी आपकी अर्निंग हो या थोड़ी सेविंग हो, उसमें से अगर आप 10 रुपये भी बचाते हो, तो उसमें से 1 रुपये आपको सोसाइटी के लिए जरूर खर्च करना चाहिए। यू शुड हैव कंपैशन कि आप अपने से जो कम प्रिविलेज लड़कियां हैं या लेडीज हैं उसकी कैसे हेल्प कर सकते हो। सबके लिए एक सेंसिटिव आपके पास हार्ट होना चाहिए, तभी आपके पास हार्ट होगा, तभी आप दूसरे की प्रॉब्लम को समझोगे और उनको भी अपलिफ्ट करोगे। महिला दिवस तभी सार्थक होगा। मतलब कहते हैं ना लोग, लड़के भी मजाक बनाते हैं कि लड़की ही लड़की की दुश्मन होती है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर हम आगे बढ़ रहे हैं तो हमें अपने साथ साथ औरों को भी आगे साथ साथ लेके चलना है। थैंक यू। अगर आपके पास कोई क्वेश्चन हो तो यू कैन आस्क मी ना, अगर हेल्थ से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो यू कैन आस्क मी। हीमोग्लोबिन सबका 11 से ऊपर होना चाहिए, थायराइड सबका नॉर्मल होना चाहिए, वाइटामिन डी लेवल आजकल सारे बच्चों का, मेरे इवन मेरे बच्चों का भी कम है, तो उनको दिया जा रहा है, टैबलेट्स देती हूँ मैं वीकली। सब लोग टेस्ट, वाइटामिन डी इसलिए कम है क्योंकि हम लोग मिल्क प्रोडक्ट लेते नहीं है, धूप में बैठते नहीं, सारा इंडोर लाइफ है हम लोगों की, तो यू शुड फिर उससे बोन हेल्थ डिस्टर्ब हो जाती है, इरिटेबिलिटी होती है, डिप्रेशन होता है, थकान होने लगती है। हीमोग्लोबिन, थायराइड एंड बोन हेल्थ, इनको ध्यान रखना है। सर्वाइकल वैक्सीनेशन कराना है। जब मैरिज हो जाती है तब आप लोग अपना पैप स्मेयर जरूर कराएं, और जो अनमैरिड है वो अपनी मम्मियों का पैप स्मेयर जरूर कराएं, उनको जागरूक करें कि पैप स्मेयर होता क्या है। हमारे एक स्टाफ है, मुझे बड़ा ख़राब लगा, अभी उसकी मदर मेरे पास, शी इज़ ओनली 45 मदर, और वो स्टाफ भी अच्छी है, मैं नाम नहीं बताऊँगी, अच्छी पोस्ट पर हैं वो हमारे यहाँ, और मदर को सर्वाइकल कैंसर है, डायग्नोज जब हुआ 4th स्टेज का है, मतलब हम करने के लायक कुछ नहीं, 4th स्टेज में कुछ नहीं कर सकते। तो अगर हम पढ़े लिखे हैं, पढ़ गए हैं, तो हमें अपने से शुरुआत करके घर पे ध्यान रखना है और फिर सोसाइटी का देना है, है ना। वहाँ पर जो कनिष्क टीम आई हुई है तो उनके पास टेस्ट के सारे साधन मौजूद हैं। किसी को भी हीमोग्लोबिन अगर अपना चेक कराना हो, थायराइड कराना हो, या फिर जो फीमेल्स 25+ हैं, मैरिड हैं, तो दे कैन गेट पैप स्मेयर ऑल्सो। तो हमारे पास सारी सुविधाएं हैं आज यहाँ पर, तो आप लोग करा सकते हैं, ठीक है। कुछ टेस्ट तो फ्री भी हैं, वो भी कराइए। तो आज से शुरुआत करिए, अपना ध्यान रखना। रानी मैम और संध्या मैम का, दीपिका मैम, सुनीता मैम और अरोरा सर का, आरती का, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जो मुझे आपने बुलाया और मैंने कुछ अपने मन की बातें आपसे शेयर की। ये कोई स्क्रिप्ट नहीं है, ये सिर्फ मेरे मन में जो आया मैंने आप लोगों को बता दिया। होपफुली ये आपके लिए यूज़फुल होगा, अगर है तो ज़रा हाथ उठा दीजिए।